नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके लिए कुछ स्वास्थ्यवर्धक जानकारी को लेकर। दोस्तों, आज हम बताएंगे अजवाइन के फायदों के बारे में, जिससे आप अभी तक अनजान हैं। आप भी कहेंगे कि अजवाइन के क्या फ़ायदे सुनने, क्योंकि सभी जानते हैं कि पेट की प्रॉब्लम के लिए, पेट दर्द करने के लिए हम अजवाइन को खाते हैं। लेकिन पेट दर्द के अलावा भी ऐसे ऐसे फ़ायदे करती है अजवाइन कि आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। अजवाइन का पौधा आमतौर पर सारे भारतवर्ष में पाया जाता है, लेकिन पश्चिम बंगाल, दक्षिण प्रदेश और पंजाब में अधिकता से पैदा होता है। अजवाइन के पौधे 2 से 3 फुट ऊंचे होते हैं और पत्ते छोटे आकार में कुछ कंटीले होते हैं। डालियों पर सफ़ेद फूल के गुच्छे लगते हैं, जो पककर और सूख जाने पर अजवाइन के दानों में परिवर्तित हो जाते हैं। ये दाने ही हमारे घरों में मसाले के रूप में और औषधीय के रूप में उपयोग किए जाते हैं। अजवाइन का रंग भूरा और काला मिला हुआ होता है। इसका स्वाद तेज और चरपरा होता है। अजवाइन एक प्रकार का बीज है जो अजमोद के समान होता है। यह गर्म व खुश्क प्रकृति का होता है। अजवाइन पित्त प्रकृति वालों में सिर दर्द पैदा करती है और दूध कम करती है। अजवाइन ताज़ी ही लेनी चाहिए, क्योंकि पुरानी हो जाने पर इसका तेलीय अंश नष्ट हो जाता है, जिससे वीर्यहीन हो जाती है। काढ़े के स्थानों पर रस या फांट का प्रयोग बेहतर है। अजवाइन का अधिक सेवन सिर में दर्द उत्पन्न करता है, इसलिए अजवाइन को आप 2 से 5 ग्राम और तेल को 1 से 3 बूंद तक ले सकते हैं। तो अब जानते हैं अजवाइन के बेहतरीन और अनमोल फ़ायदों के बारे में। सबसे पहला फ़ायदा होता है पेट के कीड़े को ये मारने का काम करती है। अजवाइन के लगभग आधा ग्राम चूर्ण में इसी के बराबर मात्रा में काला नमक मिलाकर सोते समय गर्म पानी से बच्चों को देना चाहिए। इससे बच्चों के पेट के कीड़े मर जाते हैं। कृमि रोग में पत्तों का 5 मिलीलीटर अजवाइन का रस भी लाभकारी है। अजवाइन को पीस कर उससे प्राप्त हुए चूर्ण की 1 से 2 ग्राम की खुराक को नियमित रूप से छाछ के साथ पीने से भी पेट के कीड़े मर जाते हैं। जोड़ों का दर्द और गठिया में बहुत फायदेमंद है। जोड़ों के दर्द में पीड़ित स्थानों पर अजवाइन के तेल की मालिश से करने से राहत मिलती है। गठिया के रोगी को अजवाइन के चूर्ण की पोटली बनाकर उसको सेकने से भी रोगी के दर्द में आराम आ जाता है। अजवाइन का रस आधा कप में पानी मिलाकर आधा चम्मच पीसी सौंठ लेकर ऊपर से इसे पी लें। इससे गठिया का रोग ठीक हो जाता है। 1 ग्राम दालचीनी पीसी हुई में 3 बूंद अजवाइन का तेल डालकर सुबह शाम सेवन करें। इससे भी दर्द ठीक हो जाता है। बच्चों को जो मिट्टी खाने की आदत होती है, इसके लिए 1 चम्मच अजवाइन का चूर्ण रात में सोते समय नियमित रूप से 3 हफ्ते तक खिलाएं। इससे बच्चों की मिट्टी खाने की आदत छूट जाती है। पेट दर्द में 1 ग्राम काला नमक और 2 ग्राम अजवाइन गर्म पानी से सेवन कराएं। प्रसूता, जो स्त्री बच्चे को जन्म दे चुकी हो, उसको 1 चम्मच अजवाइन और 2 चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 3 बार खिलाने से कमर का दर्द दूर होता है और गर्भाशय की शुद्धि होती है। साथ ही भूख लगती है व शारीरिक शक्ति में वृद्धि होती है तथा मासिक धर्म की अनेक परेशानियां इससे दूर हो जाती हैं। बच्चे की डिलीवरी के बाद योनि मार्ग में अजवाइन की पोटली रखने से गर्भाशय में जीवाणुओं का प्रवेश नहीं हो पाता। जो जीवाणु प्रवेश कर जाते हैं वे नष्ट हो जाते हैं। जीवाणु को नष्ट करने के लिए योनि मार्ग से अजवाइन का धुआं भी दिया जाता है तथा अजवाइन का तेल सूजन पर लगाया जाता है। अगर आपको खांसी है तो 1 चम्मच अजवाइन को अच्छी तरह चबाकर गर्म पानी का सेवन करने से लाभ होता है। 1 ग्राम साफ की हुई अजवाइन को लेकर रोजाना रात को सोते समय पान के बीड़े में रखकर खाने से भी खांसी में लाभ मिलता है। अगर बच्चा बिस्तर पर पेशाब करता है तो सोने से पूर्व 1 ग्राम अजवाइन का चूर्ण कुछ दिनों तक नियमित रूप से खिलाएं। बच्चा पेशाब करना बिस्तर पर बंद कर देगा। अजवाइन और हर्र को बराबर मात्रा में लेकर हींग और सेंधा नमक स्वाद अनुसार मिलाकर अच्छी तरह से पीस कर इसको रख लें। भोजन के पश्चात 1-1 चम्मच गुनगुने पानी से लें। पाचन तंत्र ठीक रहेगा। अगर किसी को बहुत ज़्यादा पेशाब आता है या बार बार पेशाब जाना पड़ता है तो 2 ग्राम अजवाइन को 2 ग्राम गुड़ के साथ पीसकर 4 गोली बना लें और 3-3 घंटे के अंतर से 1-1 गोली पानी से लें। इससे बहुमूत्र रोग दूर हो जाता है। अजवाइन और तिल मिलाकर खाने से भी बहुमूत्र रोग ठीक होता है। गुड़ और पिसी हुई कच्ची अजवाइन समान मात्रा में मिलाकर 1-1 चम्मच रोजाना 4 बार खाएं। इससे गुर्दे का दर्द ठीक हो जाता है। जिन बच्चों को रात में पेशाब करने की आदत होती है, उन्हें रात में लगभग आधा ग्राम अजवाइन जरूर खिलाएं। 2 चम्मच अजवाइन को 4 चम्मच दही के साथ पीसकर रात में सोते समय पूरे चेहरे पर मल कर लगाएं।
और सुबह गर्म पानी से साफ कर लें, मुहासा से छुटकारा मिल जाएगा। अगर दांत दर्द करते हैं तो पीड़ित दांत पर अजवाइन का तेल लगाएं। 1 घंटे बाद गर्म पानी में 1-1 चम्मच पिसी अजवाइन और नमक मिलाकर कुल्ला करने से लाभ होगा। अगर सिर में जुएं पड़ गई हों या लीखें आ गई हों तो 1 चम्मच फटकड़ी और 2 चम्मच अजवाइन को पीसकर 1 कप छाछ में मिलाकर बालों के जड़ों में सोते समय लगाएं और सुबह धो लें। इससे सिर में होने वाली जुएं और लीखें मरकर बाहर निकल जाती हैं। अगर किसी को पुराना बुखार है तो 15 ग्राम की मात्रा में अजवाइन लेकर सुबह के समय मिट्टी के बर्तन में 1 कप पानी में भिगो दें। इस बर्तन को दिन में मकान में और रात में खुले आसमान के नीचे ओस में रखें। दूसरे दिन इसको सुबह के समय छान कर इस पानी को पी लें। यह प्रयोग लगातार 15 दिनों तक करें। यदि बुखार पूरी तरह से ना उतरे तो यह प्रयोग कुछ दिनों तक और भी चालू रखा जा सकता है। इस उपचार से पुराना मंद ज्वर ठीक हो जाता है और यदि यकृत और तिल्ली बड़ी हुई हो तो वह भी ठीक हो जाती है और साथ ही भूख भी खुलकर लगने लगती है। अगर किसी स्त्री को गर्भ नहीं ठहरता, जिसे बांझपन कहते हैं, तो मासिक धर्म के 8वें दिन से हर रोज अजवाइन और मिश्री 25-25 ग्राम की मात्रा में लेकर 125 ग्राम पानी में रात के समय एक मिट्टी के बर्तन में भिगो दें तथा प्रातःकाल के समय ठंडाई की भांति घोट घोट कर सेवन करें। भोजन में मूंग की दाल और रोटी बिना नमक के लें। इस प्रयोग से गर्भधारण होगा। 4 पाई के 4 उपायों पर अजवाइन की 4 पोटली बांधने से खटमल भाग जाते हैं। अजवाइन पीसकर बराबर मात्रा में सरसों के तेल में मिलाकर उसमें गत्ते के टुकड़े को तर करके यानी भिगो के कमरे के चारों तरफ चारों कोनों में लटका देने से मच्छर कमरे से भाग जाते हैं। पूड़ी, पराठे आदि में कोई भी पकवान हो उसको अजवाइन डालकर बनाएं। इस प्रकार के भोजन को खाने से पाचन शक्ति बढ़ती है और खाई हुई चीज़ें आसानी से पच जाती हैं। पेट के पाचन संबंधी रोगों में अजवाइन लाभदायक है। अगर सिर दर्द करता हो तो 200 से 250 ग्राम अजवाइन को गर्म करके मलमल के कपड़े में बांधकर पोटली बनाकर तवे पर गर्म करके सूंघने से छींके आकर जुकाम व सिर का दर्द ठीक हो जाता है। अगर कान में दर्द हो तो 10 ग्राम अजवाइन को 50 मिलीलीटर तिल के तेल में पकाकर सहने योग्य जब हो जाए तो गर्म तेल की 2-2 बूंदें कान में डालने से कान का दर्द ठीक हो जाता है। अगर पेट में पानी की मात्रा बढ़ गई हो यानी जलोदर रोग हो गया हो तो गाय के 1 लीटर पेशाब में लगभग 200 ग्राम अजवाइन को भिगोकर सुखा लें। इसको थोड़ी थोड़ी मात्रा में गौमूत्र के साथ खाने से जलोदर रोग मिट जाता है। यही अजवाइन जल के साथ खाने से पेट की गुड़गुड़ाहट और खट्टी डकारें आना बंद हो जाती हैं। अजवाइन को बारीक पीसकर उसमें थोड़ी मात्रा में हींग मिलाकर लेप बनाकर पेट पर लगाने से जलोदर और पेट के अफारे में लाभ होता है। अगर कोई सर्दी जुकाम से परेशान है तो पुदीने का चूरन 10 ग्राम, अजवाइन 10 ग्राम, देसी कपूर 10 ग्राम, तीनों को एक साफ शीशी में डालकर अच्छी तरह से डॉट लगाकर धूप में रख दें। थोड़ी देर में तीनों चीज़ें गलकर पानी बन जाएंगी। इसकी 3-4 बूंदें रुमाल में डालकर सूंघने से या 8-10 बूंदें गर्म पानी में डालकर भाप लेने से तुरंत लाभ होगा। अगर उल्टी या दस्त आ रहे हैं तो पुदीने का चूरन 10 ग्राम, अजवाइन का चूरन 10 ग्राम, देसी कपूर 10 ग्राम, तीनों को एक साफ शीशी में अच्छी तरह से डॉल लगाकर धूप में रखें। थोड़ी देर में तीनों चीज़ें गल जाएंगी, पानी बन जाएंगी। इसकी 4 से 5 बूंदें पताशे या गर्म पानी में डालकर आवश्यकता अनुसार देने से तुरंत लाभ होता है। अगर एक बार में लाभ ना हो तो थोड़ी थोड़ी देर में 2 से 3 बार भी दे सकते हैं। अतिसार का रोग हो यानी पेट दर्द में पेट में गोला सा उठता है, जैसे पुदीने का चूरन 10 ग्राम, अजवाइन का चूरन 10 ग्राम, देसी कपूर 10 ग्राम, तीनों को एक साफ शीशी में डालकर अच्छी तरह से डॉट लगाकर धूप में रखें। थोड़ी देर में तीनों चीज़ें गलकर पानी बन जाएंगी। इसकी 5 से 7 बूंदें पताशे में देने से मरोड़, पेट में दर्द, श्वास, गोला, उल्टी बीमारियों में लाभ होता है। अगर कोई बवासीर से परेशान है तो देसी अजवाइन, जंगली अजवाइन और खुरासानी अजवाइन, इनको बराबर मात्रा में लेकर महीन पीस लें। मक्खन में मिलाकर मस्सों पर लगाएं। इसको लगाने से कुछ ही दिनों में मस्से सूख जाते हैं। अजवाइन और पुराना गुड़ कूटकर 4 ग्राम रोज सुबह खाएं गर्म पानी के साथ। इससे भी आपको फायदा मिलेगा। दोपहर के भोजन के बाद 1 गिलास छाछ में 1.5 ग्राम यानी चौथाई चम्मच पिसी हुई अजवाइन और 1 ग्राम सेंधा नमक मिलाकर पीने से बवासीर के मस्से दोबारा नहीं होते। अजवाइन 3 ग्राम और तिल का तेल 10 मिलीलीटर दिन में सुबह, दोपहर और शाम सेवन करने से
प्रमेह यानी वीर्य विकार में फायदा पहुंचता है। अगर त्वचा के रोग हो या ख्वाज खुजली हो तो त्वचा के रोगों और घावों पर इसका गाढ़ा लेप करने से दाद, खुजली, कीड़े युक्त घाव और जले हुए स्थान में लाभ होता है। अगर कोई मासिक धर्म संबंधी विकार है तो उसके लिए 10 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम पुराना गुड़, उसको 200 लीटर पानी में पकाकर सुबह शाम सेवन करने से गर्भाशय का मल साफ होता है और रुका हुआ मासिक धर्म फिर से चालू हो जाता है। अजवाइन, पुदीना, इलायची व सौंफ, इन चारों का रस समान मात्रा में लेकर 50 मिलीलीटर की मात्रा में मासिक धर्म के समय पीने से माहवारी की पीड़ा नष्ट हो जाती है। 3 ग्राम अजवाइन चूर्ण को सुबह शाम गर्म दूध का सेवन करने से मासिक धर्म की रुकावट दूर होती है और मासिक स्राव खुलकर आता है। अगर कोई नपुंसकता है किसी में या नमर्दी है तो 3 ग्राम अजवाइन को सफ़ेद प्याज के 10 मिलीलीटर रस में 3 बार 10-10 ग्राम शक्कर मिलाकर सेवन करें। 21 दिन में पूर्ण लाभ होता है। इस प्रयोग से नपुंसकता, शीघ्र पतन व शुक्राणु की कमी के रोग में भी लाभ मिलता है। अगर किसी को शराब की लत है तो शराबियों को जब भी शराब पीने की इच्छा हो, तो अगर रहा ना जा रहा हो, ज़्यादा इच्छा हो रही हो, तो अजवाइन 10-10 ग्राम की मात्रा में 2 या 3 बार चबाएं, इससे फ़ायदा मिलेगा। या फिर आधा किलो अजवाइन 400 मिलीलीटर पानी में पकाएं। जब आधा से भी कम शेष रह जाए तो छान कर शीशे में भरकर फ्रिज में रखें। भोजन से पहले 1 कप काढ़े को शराबी को पिलाएं। जो शराब छोड़ना चाहते हैं और छोड़ नहीं पाते, उनके लिए प्रयोग एक वरदान के समान है। अगर खट्टी डकारें आ रही हैं तो अजवाइन, सेंधा नमक, संचर नमक, यवाक्षर, हींग और सूखे आंवले का चूर्ण बराबर मात्रा में लेकर अच्छी तरह पीस कर इसको चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को 1 ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम शहद से चाटने से खट्टी डकारें आना बंद हो जाती हैं। आंखों की रोशनी तेज करने के लिए जंगली अजवाइन की चटनी बनाकर खाना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे अजवाइन के अनमोल और बेहतरीन फ़ायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।